अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक विद अनदर व्लॉग। हम आज आप देख रहे होंगे कि सेटअप के साथ खड़े हैं, जो कि मैंने अपनी वीडियो में बताया था कि मैं कल से चैलेंजिंग व्लॉग बनाया करूँगा। आज हम वो स्टार्ट कर रहे हैं और मेरे साथ हैं अब्दुल्ला शेख एंड अहमद शेख, जो कि मेरे इस चैलेंज के पार्टनर हैं और इंशाल्लाह नज़र आया करेंगे हर चैलेंज में तकरीबन। आज हम जो चैलेंज करने वाले हैं वो है फ्लिप चैलेंज। हम करेंगे, बोतल को फ्लिप करेंगे। जो एक फ्लिप करेगा वो खाएगा एक रसगुल्ला, जो दो करेगा वो पिएगा ये कैन, जो तीन वो सैंडविच, और जो फ्लिप नहीं कर पाएगा उसके मुंह पे लगेगी ये पाई, जो कि नज़र नहीं आ रही है आपको लेकिन ये पाई है। ठीक है, हम करते हैं शुरू अपना ये फ्लिप वाला चैलेंज। हम शुरू करने लगे हैं। आप टास्क करेंगे कि किसकी पहली बारी आएगी, कौन पहला ये फ्लिप करेगा, कौन लास्ट में करेगा। चलो चलो मेरी आगे अपनी दोनों के बीच में फैसला है। जो दूसरी इसकी है, तीसरी इसकी है और पहली मेरी। आप देखते हैं क्या बनता है मेरा। अल्लाह ये है। चलो पाए भाजी एनु फाड़ के पाए मारो अगे हम वही प्रसाद मिल जाते हैं। हम भाई ये देखो पाए लगा ली है ना, बहुत इसको भी पाए है। सब इसको भी पाए। हां सही चलो अब मेरी बारी। चल नहीं यार वेट काट रहा है। इसको भी पाए, इसको भी पाए। और जो ये ना अब मेरी बारी। चलो जी अब इसकी बारी। ये चीजें किसी ने भी नहीं खानी है। चीजें जो होती है ना, चीजें किसी ने भी नहीं खानी। छोटी लगनी चाहिए। चलो जी अब मेरी बारी है। किसी ने भी नहीं खानी भाई। ये क्या हो रहा है यार? रसगुल्ला पड़े हैं, सैंडविच पड़े हैं, वो क्या नहीं पड़ा। किसने पीना ये? लगता है किसी ने भी नहीं पीना। लगता है किसी ने यार इधर आ जाओ, आप इधर आ जाओ। आप पे लगना है। वही आंखों में चला गया यार पानी छोड़। चल लगता किसी ने नहीं इधर आ जाओ आप। लगता है ये किसी ने भी नहीं पीनी। अब मेरी बारी है। चलो जी। ओए अब दौड़ में बोलेला बाड़ियां काट दे इंशाल्लाह। इसकी भी नहीं बारी आ रही। बारी आ रही। चल तेरी बारी है। अब बाड़ियां काट चलो जी मेरी बारी आ गई। किडी नहीं करनी। आया यार तेरे का ले यार ये क्या हो रहा है? रसगुल्ले पड़े हैं, सैंडविच यार। ये आज भाई का सीरा। ओ बच गया, बचे तो इसको भी लगाओ। चलो इधर आ जाओ, आप इधर आ जाओ। इसको भी लगाओ। चलो जी अब प्लीज मेरी बारी है। अब मेरी बारी है। ओ माय गॉड, बचे तो लगाओ। वो प्लेट तो होती है यार। 10 रुपए ज़्यादा हो गए। हम देखें इंशाल्लाह। हमारा बहुत खत्म हो गया, पाई खत्म हो गई है हमारी। किडी नहीं करनी। नहीं ऐसे नहीं। फ्लिप पे सही गाड़ना भी नहीं भाई नहीं। एक फ्लिप पे रसगुल्ला, दो पे वो, तीन पे ये। क्या तेरी बारी है? तो पुतला नीरा है वो आसी रह जाने। यार बहुत तुझे पानी का अब क्या खाना है? रसगुल्ला। इधर आ गए। वाह इसकी बारी आ गई। आगे भी करना। आगे भी करो। आगे भी करो। नहीं इसकी बारी। चलो अब मेरी फिर बारी है। ओए एक बड़ा रसगुल्ला, दो पे वो। ये मेरी बारी नहीं आ रही है। क्या हो रहा है? लगता है आज मैंने भूखा रहना। चलो मेरी बारी फिर आ गई। अब सैंडविच मैंने खाना है।
भाई ओए सैंडविच टीम पे है। ओए एक मिनट मैं बाद में खाता हूँ, मैं बाद में खाता हूँ। रसगुल्ला ही खाइए। चलो अब मेरी बारी आ गई है। हाय। चलो अब भाई। रसगुल्ला तो नसीब में हो ना। ओए नहीं भाई अब देखना, मैं इंशाल्लाह कैंडी पीऊंगा। यार ये क्या दो जगह है ना। कैन दो पे है, यार। कैन दो पे है। ले इंशाल्लाह बन गया। नो नहीं, ये देखो भाई यार ऐसे तो मैं एक्टा हुआ। चलो यार ये सही यार। यार बहुत ज्यादा होता है वैसे ही है। ये देखो मैं खड़ी ये आगे ओ यार रसगुल्ला भी दिखो मेरे पास। ये चलो यार Shit यार क्यों नहीं हो रहा ये, क्यों नहीं हो रहा? अब ले तुम कौन सा क्या है ये पीच आग पी क्या आग पी है क्यों नहीं हो रहा ये? चलो यार आप पारे बंद हो गया भाई ना ये देखो प्यार से देखो। चलो जाओ होता मैं ये देखो ओए यार सीधा तो बड़ा सोना फिर मगर छोटी बोतल नहीं है। यार छोटी बोतल ही नहीं है, चलो कोई नहीं, दोबारा ही यार ओ। दोबारा करते हैं, दोबारा ही यार। ये देखो ना आप देखो यार, मुझे लगता है बोतल खराब होगी इसलिए खड़ी नहीं होगी, है ना? हाँ चलो कोई नहीं, अब तो चलना ही है। हाल का यार कोई नहीं, बहुत बढ़िया यार, चल खड़ी होती है ना यार। यार बारिश होने लगी है। ये देखो अब हो गई बारिश हो रही है, बारिश हो रही है, बारिश। चलो ये आना की बात लगता है आज करोड़ चलो हम भाई करो बारी काट क्या दिया क्या सबसे बढ़िया। अब एक पे हमने पीच कर दिया भाई, एक पे हमने ये कर दिया, एक पे और दो पे हमने ये सैंडविच कर दिया। पीछे पार्टी कर नहीं ना। ओए नहीं भाई, मैं पीच पीऊंगा, बहुत प्यास लग रही है मुझे। उफ ये क्या हो रहा है यार? पीच बोला चलो अब मेरी कैन तो मैं ही पीऊंगा ये देखो, अब कैन नहीं पियो। कैन तो आ गया, अब सैंडविच इंशाल्लाह। आधा क्या है। कैन आ जा तुम चल। कैन खोल नहीं रहा। ओ यार कैन चलो अब भैया वाह अच्छे से पूरा पी लेना का ये तो बाहर दी। चलो यार मैंने तो कैन पी लिया। ओ मैंने पी लिया यार। दूर आएगा पीछे हो जा भाई, सारी पी गए यार, ये क्या है? ओए यार ये क्या है ये वही है भाई। नहीं मेरा तो यार ना ऐसे किया का इधर ये देखो अब तो मैं ही पीऊंगा ओ यार भाई सब यही मैंने भी पी रहा। ना मेरी बात है, ये देखो कैन जो खाने ओ थोड़ी देखो। कैन ही है भाई, कैन ही है। भैया मत भाई सब भाई ये अहमद यार, ये सारा दर्द बड़ा यार। अहमद तारा तंगड़ी नहीं यार ये क्या हो रहा है? चलो यार ना पीछे हो जा मेरे लिए ओ यार अब देखो यार, अब देखो, ये देखो। शिट ओ यार ये कहीं जा रहा है, ये क्या है? ये तो खत्म कर रहा है यार। हेलो जाई
वो तो क्या खत्म कर दिया इसने यार, तुम्हारी ना है नहीं है ना। क्या मार देगी नहीं यार। ये देखो अब वो। बाजी गिरा होने के लिए ना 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 ना। चलो ये है टेबल। ओ ये मेरी इसकी बारी है, इसकी बारी है, इसकी बारी है, इसकी बारी है। ये देखो अब अब्दुल्ला सही कि नहीं होगा, उसने ज्ञान किया है। अब्दुल्ला पागल है ये देख। हाँ ये देखो मेरा दर्द मुझे यार आप एक पे कर दो यार मेरे बड़ी भूख लगी है। ऊपर से एक कपड़ी यार ऊपर से एक हो गया वो नहीं ऊपर से करेंगे। एक बाजी हो गया है। हाँ ना चलो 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 दूसरा चलो जाओ घर ऊपर से अंदर कर देंगे। और तो यार मैं देख इसका दीजिए ना। अब उसे हम ये ना एक पे रखेंगे ये सैंडविच, क्योंकि नहीं हो रहा फ्लिप, नजर नहीं आ रहा आपको, आप लग रहा है। चलो बहुत मुश्किल हो गया, एक पे हम सैंडविच खाएंगे। यार चलो जाओ 3 2 1 पिल्ले 3 2 1 पिल्ले। ओ यार 3 2 1 पिल्ले। ये देखो ये देखो पिल्ले 3 2 1 ना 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 ये देखो आप 3 2 1 पिल्ले। पिल्ले 3 2 1 ओए 3 2 1 चल चल यार नहीं बोतल खराब हो तो चलेगी सिर्फ 1 मिनट गेम और चलेगा, अगर नहीं होगा फिर हम ऐसे ही खा लेंगे, ठीक है इंशाल्लाह। चलो जाओ आप ओ क्योंकि यार हमारी बॉटल नीचे से खराब हो गई है और कोई है बोतल हमारी पड़ी आ गई। शिट यार। ओ 3 2 1 पिल्ले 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 नहीं हो रहा है, इधर हिले। ओ यार खालिए बारी मेरी वाली ही बड़ी चलो 3 2 1 पिल्ले। ओए यार एक बाइट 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 लेनी है। हाँ इधर आके होना, इधर आके। अरे ये देखे इसके का भाई अमन ने खा लिया सैंडविच, किस्मत जल्दी यार। आ यार अब्दुल्ला रह गया, अब्दुल्ला। ओ पिल्ले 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 पिल्ले। अच्छा मैं जीता। आ यार ओए भाई ले हम दिला दिया। आ लास्ट पे अब्दुल्ला से आगे है जाए। ओए खीरा सो उसी के साथ खत्म हो गया ब्लॉग हमारा। सो उसी के साथ हम अपना चैलेंज एंड करते हैं। सो आपने जरूर एंजॉय भैया किया। भैया सो हमने सब कुछ फिनिश कर दिया, अब कुछ भी नहीं है खाने को। सो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट चैलेंज में और अच्छे चैलेंज में मिलते हैं। सो उसके दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज। और जाते हुए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।